हम आ चुके हैं जी टेडी पिजन्स के केज के अंदर। ये देखें अंडा भी एक पड़ा हुआ है, इन्होंने शायद तोड़ दिया अंडा। ये पानी जो है डिफॉर्मिंग वाला हम यहाँ पे रखते हैं। तो अभी हमारे पिजन जो है ना आ जाएंगे। ये देखें जी माशाल्लाह से अब आना शुरू हो गए हैं। इनको प्यास भी लगी हुई है, खाना इन्होंने खा लिया दोस्तों, माशाल्लाह से माशाल्लाह से।